अस्सलाम वालेकुम. हम बात करें बायोग्राफीज़ की. थोड़ा सा नॉन फिक्शन का जो हमने पूरा एक एरिया पढ़ा है अब तक, उसमें हम निकाल के लेकर आते हैं बायोग्राफीज़, क्योंकि बायोग्राफीज़ बहुत लिखी जाती हैं और ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें गोस्ट राइटर्स बहुत रिक्वायर्ड होते हैं. तो इसलिए इसको हमने थोड़ा सा सेपरेट किया है और हम इसके ऊपर ज़रा सा और डिटेल में जाएंगे, ताकि आप अगर एक गोस्ट राइटर के तौर पर काम करना चाहते हैं और आपने अपना CV डाला है अपवर्क में या guru.com में या फ्रीलांसर में या फाइवर में या जो इतने सारे पोर्टल्स हैं जो फ्रीलांसिंग की अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, वहाँ पे सडनली आपको कहा जाता है कि जी रिक्वायर्ड अ गोस्ट राइटर, तो वो अक्सर और बेशतर ऑटोबायोग्राफी के लिए या बायोग्राफी के लिए या मेमोआर के लिए होता है. थोड़ा सा हम बात करेंगे, इसको डिफाइन भी करेंगे कि ये तीनों चीज़ें क्या हैं, मगर जस्ट टू शेयर विद यू, दिस इज़ वन एरिया जिसमें बहुत ज़्यादा गोस्ट राइटर्स या क्रिएटिव राइटर्स जो कि किसी और की कहानी लिख रहे हैं, उनकी ज़रूरत होती है. तो इस सेशन को ज़रा गौर से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा, और हम आपको इसमें टिप्स एंड ट्रिक्स पहले दे चुके हैं, मगर एक थोड़ी सी अब हम एक आपको सैम्पल भी पढ़ के सुनाएंगे और एक प्रैक्टिकल करके भी दिखाएंगे कि अगर हम बायोग्राफी लिखने जा रहे हैं तो इसको हम कैसे लिखेंगे. तो डेफिनेशंस की तरफ चलते हैं दोबारा से, वेरी क्विकली रिकैप करते हैं. ऑटोबायोग्राफी क्या होती है? ऑटोबायोग्राफी होती है जब आप अपनी कहानी के बारे में खुद लिखते हैं. बायोग्राफी क्या होती है? जब आप किसी और की ज़िंदगी के बारे में लिखते हैं. मेमोआर क्या होता है? ये ज़रा सा ऑटोबायोग्राफी और बायोग्राफी ज़रा ज़्यादा फोकस्ड होता है, और यहाँ पर एक ख़ास इंसिडेंट के बारे में लिखा जाता है. जो मेमोआर है वो पूरी ज़िंदगी का स्पैन नहीं है, वो एक ख़ास फोकस टाइम है या फोकस इंसिडेंट है या फोकस एक जगह है जहाँ पर उसके बारे में लिखा जाता है. अब मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल पढ़ के सुनाऊँगी एक बायोग्राफी की. एक्सेप्ट है, पहला इंट्रोडक्टरी चैप्टर है, इंट्रोडक्टरी बर्थ एंड पेरेंटेज. वन हु हैज़ इनरिच्ड द इनहेरिटेंस लेफ्ट बाय न्यूटन and has consolidated the work of Faraday, one who impelled the mind of Cambridge to a fresh course of real investigation, has clearly earned his place in human memory. But there was more in James Clerk Maxwell than is implied in any praise that can be awarded to the discoverer or in the honor justly due to the educational reformer. Much indeed which his friends feel they can but partly estimate and still less adequately describe. We have notwithstanding undertaken this imperfect memoir of him, in which the purpose of this first part will be to trace the growth from childhood to maturity and to record the untimely death of a man profound original genius, who was also one of the best men who lived, and to those who knew him one of the most delightful, interesting of human beings. If I can bring before the reader's mind, even in shadowy outline, the wise and gentle but curiosity, blended influences which formed the cradle of his young imagination, the channels to which ideas reached him from the past, the objects which most challenged his observation and provoked his invention, his first acquaintance with what permanently interested him in contemporary speculation and discovery, and the chief moments of his own intellectual progress in early years, such record should have a right to live. And it may be that a congenial spirit here and there may look with me into the depths of this unique personality and feel the value of the impulses, often seemingly wayward and strange, even to himself, with which the young eagle impaired his wings for flight, or taught his eyes to bear the unclouded light. And many to whom modern science is sealed, book may find an interest in observing the contamination of extraordinary gifts, with no less remarkable simplicity and strength of character. James Clerk Maxwell was born at number 14 India Street, Edinburgh, on the 13th of June 1831. His parents were John Clerk Maxwell, one of the clerks of Pennyquick,
in Midlothian and Frances, daughter of R.H. K. Esquire of N. Charlton, Northumberland. Excepting a daughter, Elizabeth, who died in infancy, James was their only child. Edinburgh was at this time the natural meeting place for the best spirits of the North. How much of intellect and individuality, of genuine thought, often eccentric worth, of high thinking and plain living, then foregathered in Old Reekie and found ample scope and leisure there, is known to the lovers of Sir W. Scott and to the readers of Lord Cockburn, both prominent figures in the Edinburgh of 1824 to 1831. पढ़ने को तो मैं पूरी पढ़ती चली जाऊंगी और आगे बहुत कुछ है. बेसिक चीज़ यही है कि उनकी जो ज़िंदगी के बारे में ये है वो एक बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से ऑथर ने बताया है कि कौन था वो. एक साइंटिस्ट था जिसने बहुत ईजाद किया एक ख़ास ऐसे हिस्ट्री के ज़माने में रह रहा था जहाँ बहुत से ऐसे लोग और भी थे जो क्रिएटिव थे जो इन्वेंट कर रहे थे. एडिनबरा में पैदा हुआ, ओनली चाइल्ड था. ये सारी सीधी सीधी बातें मैंने आपको जो अभी बताई हैं ये जो ऑथर है वो भी बड़े सीधे सीधे तरीके से बता सकता था, मगर उसने एक क्रिएटिव तरीके से आपके साथ वो कहानी जो है बायोग्राफी जेम्स क्लार्क मैक्सवेल की शेयर की है. आपने देखा होगा कि एक नक्शा सा, एक इमेजरी सी जो है वो अनफोल्ड होती चली जा रही है हमारे साथ. अब मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखती हूँ और जो सेंट्रल कैरेक्टर है वो आमिना कमाल है. और जो मुख्तलिफ चीज़ें जो मैंने इस पूरी कहानी में लिखनी हैं वो एक टाइमलाइन के ज़रिए मैं बताऊंगी कि कुछ आप रैंडमली भी कर सकते हैं, मगर मैं एक टाइमलाइन के ज़रिए बताऊंगी कि जी बचपन, चाइल्डहुड, 10 ईयर्स, 20s, 30s एंड नाउ माय 40s. तो एक टाइमलाइन के ज़रिए मैंने जो है वो अपनी ऑटोबायोग्राफी जो है वो लिखनी है. अब चाइल्डहुड में क्या इम्पोर्टेंट बातें हैं, प्लेस एंड टाइम दैट आई वाज बोर्न, यानी कि वो एनवायरनमेंट क्या था, वक्त क्या था, चीज़ें क्या हो रही थी. टीन ईयर्स में बड़े बड़ी चीज़ें जो मेरे साथ हुई, लेट्स से आई आर्ट का एक चीज़ मुझे डालनी है, लेफ्ट फॉर अमेरिका डालना है. ट्वेंटीज़ में केम बैक टू पाकिस्तान. 30s में द अवार्ड्स आई वन विद द UN. और 40s में वेंचर इनटू द क्रिएटिव फील्ड. तो ये जो है हमने ये किया कि जी मैंने अपनी ऑटोबायोग्राफी जो है वो एक टाइमलाइन के ज़रिए मैंने जो अपने इंसिडेंसेस जो हैं वो डिफ़ाइन कर लिए हैं. तो जब मैं किताब शुरू करूँगी अपनी, मुझे ये पता है कि जी जब मैं अपने चाइल्डहुड के बारे में बात करूँगी मुझे इन चीज़ों के बारे में बात करनी है, जब मैं टीन ईयर्स के बारे में बात करूँगी तो मुझे इन चीज़ों के बारे में बात करनी है. ट्वेंटीज़ और आई हैव सॉर्ट ऑफ डिफाइंड एक आउटलाइन सी मैंने दे दी है. और अगर अब इस आउटलाइन को हम क्रिएटिवली देखते हैं तो हम इसकी स्टार्ट जो है वो एक नॉर्मल ज़रिए भी कह सकती हूँ कि जी आई वॉज बॉर्न इन कराची इन 1973 एंड इट वॉज अ हॉट डे, बट मैं इसे नहीं करूँगी. तो अमंग द मैनी क्राइंग बेबीज देयर वर द श्रिल screams that could be heard throughout the corridors of 7-day hospital some say all over Karachi too. It was 9th September
1973 I was born. इस तरह मैंने अपनी कहानी शुरू कर दी और फिर आगे चलती चले जाएंगे कि जो मैंने टाइमलाइन में बताया था जो इंसिडेंसेस हैं उनको लिखते चले जाएंगे एक क्रिएटिव तरीके से एक इंटरेस्टिंग तरीके से. आई होप दिस हैज़ इंस्पायर्ड यू कि आप अपनी कहानी लिखें या दूसरों के लिए गोस्ट राइटिंग करें या ऑटोबायोग्राफी भी गोस्ट राइट करें. इट्स अ लॉट ऑफ फन एंड यू लर्न अबाउट योर ओन लाइफ एंड यू लर्न अबाउट अदर पीपल्स लाइव्स एंड इट ऑल्सो मेक्स अ गुड लिविंग. Thank you so much.